टेक्निकल वर्मा यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आप सभी कैसे हैं? आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। ये देखिए हमारे पास एक पंखा रिपेयर होने के लिए आया है, जो कि अपना ये फराटा फैन है। तो इसमें फॉल्ट ये है कि बहुत आवाज़ कर रहा है। देखिए कितनी आवाज़ कर रहा है, आपको दिखाई दे रहा होगा, देखिए और सुनाई भी दे रहा होगा कितनी आवाज़ कर रहा है। तो हम इसे खोल लेते हैं और देखते हैं इसमें क्या फॉल्ट है। ये देखिए दोस्तों, हम अपने रोटर को निकाल लिया बाहर और यहाँ पर अपना बैरिंग लगा होता है। एक ये अपने बैक साइड पे और एक फ्रंट साइड पे बैरिंग लगा होता है, जो कि अपना ये रहा, ये बैरिंग लगा हुआ है। तो अब हम चेक कर लेते हैं कि हमारा कौन सा बैरिंग खराब है, जो कि हमें देखने पे लग रहा था चलने पे कि अपना आगे वाला बैरिंग में दिक्कत है। तो आइए हम एक बार इसे बैरिंग के कवर को ओपन कर लेते हैं और फिर आपको दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमने अपने कवर को खोल लिया है और अब हम दिखाते हैं आपको। देखिए इसमें से, ये देखिए आवाज़ आ रही है। ये देखिए जब हम थोड़ा घुमाते हैं तो बहुत ही आवाज़ आ रही है और इसमें कट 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 के आवाज़ आ रही है। शायद कुछ इसमें जो ये गोलियां वगैरह हो रहती हैं बेरिंग में, वो कोई ना कोई ख़राब हो गई हुई है। देखिए देखिए इसमें से आवाज़ आ रही है। तो अब हमें इसे बेरिंग को निकाल लेना होगा और दूसरा बेरिंग लगा देना होगा। तो हम ऐसा कर लेते हैं और आपको दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमने अपने बेरिंग को निकाल लिया है और ये आपके सामने है। देखिए इसमें आपको देखिए नंबर लिखा होता है, देखिए 6202, ये 62 नहीं 6002। ये देखिए 6002 नंबर का बैरिंग लगा हुआ है, जो कि अपना फ्रंट साइड पे फराटा फैन के फ्रंट साइड पे लगा होता है। तो इसमें दिक्कत आ गई थी कि गोलियां वगैरह कुछ फूट गई थी, बहुत साउंड कर रहा था ये फैन। तो ये देखिए आपको दिखा देते हैं, ये 6002 नंबर का बैरिंग लगा हुआ है। तो जब भी आपको करना है तो नंबर देख लेना है, तभी आपको लगाना है। तो इस नंबर का बैरिंग हम देख के वहाँ लगा लेते हैं और आपको दिखाते हैं फिर। ये देखिए दोस्तों, हमने अपने बैरिंग को इस जगह पे लगा लिया है और आप आपको एक लकड़ी का, इस प्रकार से लकड़ी का कोई गुटका ले लेना है और उस पर रख के हाँ हथौड़ी पे चोट रख मारनी होगी, तभी अपना बैरिंग सही जगह फिक्स हो जाएगा और आपको कोई दिक्कत भी नहीं होगी। तो आइए हम इसे कर लेते हैं और आपको दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमने अपने फराटा फैन को कंप्लीट पैक कर लिया है और इसका बैरिंग जो था अपना लगा दिया है। तो आइए हम एक बार इसे चला के देखते हैं कि इसकी हालत ठीक हुई या नहीं। ये देखिए दोस्तों, हमारा फराटा फैन बिना आवाज़ के चलने लगा है और जो भी आपके सामने है। और ये देखिए आपको आवाज़ बिल्कुल मेरी सुनाई दे रही है, और आवाज़ भी बढ़िया हवा भी दे रहा है। ये आपके सामने है, देखिए। तो ये अपना काम करने लगा सही ढंग से। आपके पास भी इस प्रकार कोई पंखा है तो आपको इस प्रकार से हमारी वीडियो देख के ठीक कर लेना है। और हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।